नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक बॉय मुकेश में। यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं टेक्नो पोवा कर्व 2 5G फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है तो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना इस वीडियो में आपको बताएंगे। 100% कोई भी साउंड प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आप देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन मिलेगा। हमारे फ़ोन में नीचे की साइड आप देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है। हम इस पर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। हल्का सा नीचे आइए, एक ऑप्शन है TDS साउंड का, आप इस पर क्लिक करिए और सबसे ऊपर स्मार्ट का ऑप्शन मिलता है। आप स्मार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप लोग यहाँ से बैक आ जाइए। अब इसके जस्ट नीचे है इन ईयर मॉनिटरिंग, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखिए इन ईयर मॉनिटरिंग का ऑप्शन आपके फ़ोन ऑन होगा तो आप इसको बंद करके बैक आ जाइए सेटिंग में। अब सबसे ऊपर सर्च बार आपको मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और लिखना है मोनो, MONO, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करिए, मोनो ऑडियो के ऑप्शन को ऑन करिए और इसके बाद जो ये ऑडियो बैलेंस है आप इसको राइट साइड, लेफ्ट साइड या सेंटर में कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन में चेक कर लीजिए कोई सॉन्ग वगैरह बजा के कहाँ पे आपको बढ़िया साउंड मिल रहा है। जहाँ पे बढ़िया साउंड मिले वहीं पे करके छोड़ दीजिए, साउंड प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी।